بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين صدق الله العظيم. شروع کرتا ہوں اللہ کے نام سے جو بڑے مہربان ہیں نہایت رحم والے ہیں. سب تعریف اور شکر اللہ کے لیے ہے جو جہانوں کے پالنے والے ہیں, جن کا پیار پرجوش ہے اور مستقل ہے. بدلہ نکلنے کا جو دن ہے اس کے مالک ہیں. آپ ہی کی ہم بندگی کرتے ہیں, عبادت کرتے ہیں اور آپ ہی سے ہم مدد چاہتے ہیں. دکھائیے ہم کو راستہ سیدھا, ان لوگوں کا راستہ جن پر آپ نے انعام فرمایا, نہ کہ ان لوگوں کا جن پر غضب نازل ہوا اور نہ گمراہوں کا. پہلے سورہ فاتحہ پر ایک نظر ڈالی گئی تھی, اس کے بعد ایک ایک لفظ سے جو سبق نکلتا ہے پریکٹیکل جو ہم کو اپنی زندگی میں لانا ہے اس اعتبار سے غور کیا جا رہا ہے. تو الحمد سے شکر کا سبق ملا اور للہ ہی سے توحید کا سبق ملا کہ ہماری نظر چیزوں میں نہ رہے بلکہ چیزوں سے گزر کر ہر معاملے میں اللہ تک پہنچ جائے. اب آج ہے لفظ رب العالمین, سب تعریف اللہ کے لیے ہے جو سارے جہانوں کے پالنے والے ہیں. رب کے معنی ہیں پرورش کرنے والا, پالنے والا. اس کی تعریف ہے انشاء الشیء حالا فحالا الى حد الکمال. پرورش کہتے ہیں کہ کسی بھی چیز کو ایک حال سے دوسرے حال میں جب وہ پہنچ رہی ہے تو اس کو بڑھاتے بڑھاتے کمال تک پہنچانا. جیسے چھوٹا سا بچہ پیدا ہوا ہے تو پیدا کرنا ایک صفت ہے, اب پیدا کرنے کے بعد اب اس کو نہ چلنے آ رہا ہے نہ بولنے آ رہا ہے, نہ ابھی نظر اس کی ٹکی ہے نہ ابھی اس کی زبان کھلی ہے, کچھ نہیں ہے ابھی, صرف جان ہے. اب اس کو جو ہے فوراً غذا کا انتظام کر رہے اس کو اللہ. ماں سینے سے لگاتی ہے تو سینے کے پاس ہی اللہ نے اس کے غذا کا انتظام کر دیا, لیکن اس کو سکون بھی ملے. اس کو جنین میں اندر پیٹ میں بہت چپک کے رہنے کی عادت تھی کھال سے, دنیا میں آتے ہی ماں اس کو سینے سے لگا رکھتی ہے, اس کو تحفظ کے احساس کی ضرورت ہے چھوٹے بچے کو. تو پھر وہیں اللہ تعالیٰ نے اس کے لیے روزی کا انتظام کر دیا, پھر اس کے معدے کے اعتبار سے خون جو ہے یہ دودھ جو ماں کا آتا ہے شروع میں پتلا آتا ہے پھر تھوڑا گاڑھاپن اس میں ہوتا ہے, تو جس وقت جیسی ضرورت ہے اس کو اس وقت وہ چیز فراہم کرنے کو پرورش کہتے ہیں. پھر ایک وقت آتا ہے کہ بھائی اس کو دودھ کی غذا کافی نہیں ہوتی, اس کو اور چیزیں کھانے کی ضرورت تھی, تو اب اندر سے دانت بھیجتے اللہ تعالیٰ, چلو اب دانت سے کام لو, اب دانت والی غذا چاہیے. پھر پہلے شروع میں خاموش پڑا ہوا ہے, پھر نگاہ جمتی ہے, اس کا ہاتھ میں مارنا شروع کرتا ہے, پھر اس کے بعد جو ہے پلٹنے کی کوشش کرتا ہے, پھر بیٹھنے کی کوشش کرتا ہے. تو یہ اس کی جو ضرورت ہے وہ اس پہ عادت ڈالنا, وہ جذبہ ڈالنا, اس وقت پہ وہ چیز ایکشن شروع ہو جانا, وہ سب من جانب اللہ ہوتا ہے, دوسرے تو سکھاتے نہیں. اور پھر اس وقت کی ضرورت کو بلا مانگے دینا, خود سے دینا, اس کو کہتے ہیں رب, پرورش کرنا. تو اس طرح کائنات کی ہر چیز کو جس وقت جس کی ضرورت ہے بن مانگے اللہ تعالیٰ دیتے رہتے ہیں. یہ ہے اللہ تعالیٰ کی صفت رب. فرمایا عالمین, جہانوں کا رب. صرف جہان کا لفظ نہیں ہے, جہانوں کا لفظ جمع ہے.
तो एक तो तशरीह की गई कि दुनिया में जो अलग अलग किस्म की मखलूकात हैं उसके हिसाब से उसको कई जहान कहा गया है, जैसे सितारों की एक दुनिया है, नबातात की पौधों की दुनिया है, फ़ज़ा की एक दुनिया है, फरिश्तों की एक दुनिया है, जिन्नात की एक दुनिया है, जानवरों की एक दुनिया है। तो ज़बान में ऐसा भी बोलने का अंदाज़ है, भैया अलग अलग मखलूक़ात के लिए अलग अलग दुनिया का लफ्ज़ इस्तेमाल होता है, उस हिसाब से भी मफहूम हो सकता है कि सारी मखलूक़ात को पालने वाला। और एक जो है ऐसा भी मुमकिन है कि खला में और भी कई आलम हों, वो ढूंढ रहे आजकल लोग मुख्तलिफ साइंटिस्ट, और भी कहीं दुनिया है क्या, उसमें मुख्तलिफ नज़रियात है। तो इस्लामी मुफक्किरीन में भी अल्लामा राज़ी वगैरह का ख़्याल था कि जैसे पूरा इंसानी दुनिया है ऐसे और भी आलम हैं, उन लोगों का ऐसा नज़रिया था। साइंस वाले भी ढूंढ रहे हैं, उस हिसाब से कहेंगे तो ये मतलब निकलेगा कि जितने भी जहान हैं, जितनी भी दुनिया हैं, उन सब के मालिक हैं। अब यहाँ अल्लाह ताला ने रब्बुल आलमीन में तौहीद की दलील दी है। ये जो कुरान का मुतालबा है, सारे नबियों का मुतालबा है कि एक ही अल्लाह की बंदगी करो, एक ही अल्लाह ताला की बंदगी। जो भी नबी है, अने अब्दुल्लाह वत्तकूहु वातीउन, हर नबी की दावत का खुलासा अल्लाह ने किया है, अल्लाह ही की इबादत करो, उसी से डरो, उस पर मेरी इताअत करो। तो ये एक ही अल्लाह की इबादत करने का जो हुक्म है उसकी दलील दे रहे हैं कि उसी अल्लाह, वही अल्लाह सबको पाल रहे हैं, इसलिए उसकी इबादत करो, जिसका खाओ उसकी गाओ, हमारी दखनी जुबान में। नहीं तो बोलते क्या मियाँ बाबा का खा के मामू के बकरियाँ चरा रहा क्या बोलते। तो सीधी साधी बात है कि भाई जिसका खा रहे हो, रब्बुल आलमीन है वो, सबको पालने वाला हो, ये तुमको कब किस चीज़ की ज़रूरत थी बग़ैर पूछे कि वो दे रहे हैं, पाल रहे हैं। तो जब परवरिश वही कर रहा है तो फिर बंदगी भी उसी की करो। तो इस मज़मून को कुरान मजीद में कई जगह खोल के अल्लाह ने बयान किया है कि भाई जो पाल रहा है उसी की बात होनी चाहिए। सूरह मुल्क में फरमाया, अम्मन हाज़ल लदी यर्ज़ुकुकुम इन अमसक रिज़्क़ा, अच्छा बताओ कौन तुमको खिलाता पिलाता है, रोज़ी देता है। अगर अल्लाह ताला रोज़ी बंद कर दे तो कौन तुमको रोज़ी देने वाला है, ये झूठी माबूद दे सकते हैं क्या, ये तुम्हारे कारोबार नौकरियां ये तुमको पाल सकते हैं। अगर अल्लाह ताला बारिश ही बंद कर दे, पैदावार ही बंद कर दे, तो तुम्हारे पूरे ऑफिसेज बेकार, और तुम जिस जिस चीज़ की पूजा कर रहे हो क्या दे सकते हैं। अब ये क्या है, हर दौर के जो पूजा करने वाले देवी देवताओं के, वो इस बात का सब इकरार करते थे कि पालने वाला तो ऊपर वाला है, ये बोलते थे। अब भी हिंदुस्तान के भी गैर मुस्लिम हों और कहीं के भी गैर मुस्लिम हों, मुशरिक हों, उन सब का ये है कि पालने वाला तो ऊपर ही वाले को ही मानते हैं। कुरान मजीद में कई जगह है, पूछो ऐ नबी ये मुशरिकों से पूछो कि सबको पालता कौन है, तो बोलते थे पालता तो ऊपर वाला है, सब यही मानते हैं। तो फिर अल्लाह ताला कहते हैं जब पालता वो है तो इबादत उसी की करो। 20वें पारे का जो पहला सफा है, अम्मन खलक समावाती वल अर्द वंदर लकुमिन समा ईमान अम्बतना भी, वो पूरा सफ़ा बार बार यही सवाल है। अल्लाह ताला ने अपने पालने का एक पहलू पेश किया और फिर पूछा, देखो अल्लाह के अलावा कोई है ये देने वाला, अल्लाह के अलावा कोई है ये पालने वाला, इस तरह से करने वाला। तो कई जगह कुरान मजीद में अंदाज है कि जब हम पाल रहे हैं तो फिर हमारी इबादत होनी चाहिए। और एक चीज़ जो हमको सबक है लेने का ये रब के लफ्ज़ से, कि कुरान मजीद जो हमारा जहन बनाता है मोमिन का, कि अल्लाह जो पाल रहे हैं उन मंज़रों को देख देख के गौर करते रहना चाहिए, अल्लाह पाल रहे हैं मुझे, अल्लाह पाल रहे हैं। एक तो रिश्ता है कि वो उन्होंने हमको बनाया, तो एक मरतबा बनाया हो गया, लेकिन अब रोज़ रोज़ का रिश्ता क्या है कि हर वक्त वो पाल रहे हैं हमको। तो मेरा तू पालने वाला है अल्लाह, इस पे गौर करना चाहिए। इस वजह से जो दुआएं हमको सिखाई गई हैं उसमें कसरत से हम अल्लाह से जो मांगते हैं इसी लफ्ज़ से मांगते हैं, रब रब कह के मांगते हैं, ए हमारे पालने वाले, ए हमारे पालने वाले, ए हमारे पालने वाले। जैसे सबसे बड़ी जो इस्तग़फ़ार की दुआ है माफ़ी मांगने की, अल्लाहुम्मा अंत रब्बी, अल्लाह आप ही मेरे पालने वाले हैं, मेरे रब आप ही हैं।
ला इलाहा इल्ला अंता, आपके अलावा कोई माबूद नहीं, खलकतनी, आपने ही पैदा किया, तो रब कह के पुकारा जा रहा है। ऐसी जामे दुआ जो करते हैं, रब्बना आतिना फिद दुनिया हसना, ऐ हमारे रब दुनिया में भी अच्छी हालत रख, आखिरत में भी। ऐसे ही रब्बिग़फिर वरहम, ऐ रब मेरी मग़फ़िरत फरमा, उस पर रहम फरमा। और हम हर नमाज में जो पढ़ते हैं उसके बाद दुरूद शरीफ के बाद रब्बना ज़लमना अनफुसना व इल्लम तग़फ़िर लना, तो और कदम कदम पे जो दुआएं सिखाई गई हैं, या तो अल्लाहुम्मा लफ्ज़ मिलेगा या फिर रब मिलेगा कसरत से। तो बार बार अल्लाह चाहते हैं कि हमारी ज़ुबान पर रब रब का लफ्ज़ आए। ईसाइयों में था, हज़रत ईसा इस्लाम के वहीयों में अब का लफ्ज़ था, तुम्हारा बाप कहता है, तुम्हारा बाप, वहाँ अल्लाह के लिए अब इस्तेमाल हुआ ज़्यादा, इसलिए कि बाप का भी असल काम पालने का ही रहता है। और अल्लाह ताला का हमारा जो फैला हुआ रिश्ता है, जो 24 घंटे सामने आता है, वो पालने वाला है। पैदा करना तो कर दिया उसने एक मरतबा, मगर ये जो पाल रहे हैं ये हर सेकंड चल रहा है ये काम, तो उस रिश्ते से अल्लाह को याद करना सिखाया गया है। तो उसमें बाप का लफ्ज़ आया, तो उन लोगों को शैतान ने ऐसा भटका दिया कि वो लोग समझने लगे कि वो अल्लाह बाप ही है, हम उसके बेटे हैं बोलने लगे, नहनु अबनाउल्लाह बोलने लगे, बनी इसराइल हम अल्लाह के बेटे हैं बोलने लगे। वो एक बोलने का अंदाज था, नहीं हम अल्लाह के बेटे हैं, अल्लाह हमको जगह जगह बाप बोल रहे हैं, हम अल्लाह के लाडले हैं, हम गुनाह करें तो भी चल जाता। तो और फिर ईसा अलैहिस्सलाम को बेटा ही बना लिया उन लोगों ने उन अल्फाज की वजह से। तो कुरान मजीद में यह है कि पिछली कौमें से जो गलतियाँ हुई है उनकी तलाफी है, तो हमको बाप आए हमारे बाप कहना हमको नहीं सिखाया, उसके बजाय हमको अब बोलने के बजाय रब बोलना सिखाया गया। तो कदम कदम पे रब, तो ज़्यादा हमको अल्लाह की रुबूबियत पे गौर करते रहना चाहिए हर चीज़ पे। अल्लाह ने फरमाया, देखो खाना खाते वक्त सोचो, फल यंदुरिल इंसानु इला तामी, आदमी जब खाना खा रहा है तो ज़रा रुक के निवाले पे गौर करे, कैसा है यार, कहता बड़ा पालने का सिस्टम काम कर रहा है, तो ये निवाला अपने हाथ में आ रहा है। अन्ना सबबनल, नक्शा खींच रहे, अन्ना सबबनल मा असब्बा, कि हमने कैसी ज़ोरदार बारिशें नाजिल की। सुम्म शक्कनल अर्द शक्का, फिर ज़मीन को हमने फाड़ा, जो मामूली मुल्का है इतनी छोटी उसकी ताकत है मगर ज़मीन फाड़ के निकल रहा, किसने उसको निकलने की ताकत दी। सुम्म शक्कनल अर्द शक्का व अम्बतना फ़ीहा हब्बा, और फिर उस ज़मीन से हमने गल्ले निकाले, अम्बतना फ़ीहा हब्बा व हदायक गुलबा, घने बागात निकाले, उससे तुमको फल मिल रहे हैं। व फ़ाकिहा किस्म किस्म फल, व अब्बा चारा निकल रहा है। मतअल्लकुम, ये इतना बड़ा एक सिस्टम काम कर रहा है, बारिश है, सूरज है, खेत है, खलियान है, बैल काम कर रहे हैं, किसान काम कर रहे हैं, गिरनियाँ काम कर रही है, ताजिर काम कर रहे हैं, इतने सबको मैं चला रहा हूँ, तो एक निवाला तुम्हारे, तो निवाला खाते हुए सोचो ये कहाँ कहाँ से अल्लाह का निज़ाम चलने के बाद आया। तो इस तरह हमको अल्लाह की तरफ मुतवज्जे होकर रह के जीना सिखाया गया है, रब उसी की यादों में जीना है। उसके बाद है अर्रहमान अर्रहीम, तो ये रहमान रहम से लफ्ज़ बना है। रहम जो है बच्चेदानी को कहते हैं, बच्चा जो झिल्ली में पलता है अंदर, वो झिल्ली की खसूसियत क्या है, वो चिमटी भी रहती है अंदर के बच्चे से, जनीन से। तो अब इस बच्चेदानी के लफ्ज़ से अरबी में बहुत सारे लफ्ज़ बने जिसमें वही माना रहता है, चिमटने का माना रहता है। तो रहम कहते हैं प्यार से किसी को चिमट जाना, किसी पे झुक जाना, किसी पे मायल हो जाना, प्यार से किसी को चिमटा लेना, वो है रहम का असल लफ्ज़। हम या अल्लाह रहम फरमा, या अल्लाह रहम रहमान फरमा, तो प्यार की वो कैफियत कि बंदे को चिमट लेते हैं। तो अब उसी से ये लफ्ज़ रहमान भी बना है, रहीम भी। तो रहम रहमान का जो लफ्ज़ है वो जोश को बताता है अरबी में, ऐसी सिफत है कि जिस वक्त इंसान पर जोश रहता है उस वक्त ये फ़ालान का वज़न इस्तेमाल करते हैं। तो जैसे गुस्से में है आदमी तो गज़बान बोलते हैं, ऐसा गुस्सा जोश में कफ निकल रहा, चीख रहा है, घूम रहा, देख लेता हूँ, उस वक्त तो गज़बान बोलते हैं। सीधा साधा गुस्सा है तो गाज़िबन बोलते हैं, हुआ गाज़िबन, वो गुस्से में है। लेकिन जब गुस्सा बिल्कुल आंधी तूफान की तरह निकल रहा तो हुआ गज़बान, भाई जोश में गुस्सा।
ऐसी जब सीधी साधी प्यास लगी है तो वो आतिशन बोलते प्यासा है, लेकिन ऐसी जम के प्यास लगी है कि जान निकली जा रही है, हलफ में कांटे पड़ रहे हैं, अच्छान भाई मैं अच्छान हूँ, बहुत तेज प्यास लगी है। तो जो सिफत एकदम जोश में होती है उसको बताने के लिए ये सांचा डाई इस्तेमाल होती है आलान की। तो अल्लाह ताला ने अपने प्यार को बताने के लिए फरमाया अर्रहमान, मैं कौन हूँ, मेरा प्यार पुरजोश है जी, धीमा धीमा प्यार नहीं है मेरा, मचलता रहता है हर लम्हा, अरबों खरबों शक्ल में मेरा प्यार अंदर से उबलता रहता है, ऐसा प्यार है मेरा। अब फिर अल्लाह ने फौरन बगैर वाउ लाए के फिर एक उसी से और एक लफ्ज अर्रहीम फरमाया। अब होता यह है कि आमतौर पे जो पुरजोश चीज होती है ना वो थोड़ी देर बाद रुक जाती है। जैसे कोई भी आदमी बहुत गुस्से में है तो क्या 24 घंटे गुस्से में थोड़ी रहेगा, एक घंटा आधा घंटा 15 मिनट रहेगा। तो हर पुरजोश चीज का होता यह है कि थोड़ी देर बाद वो धीमी पड़ जाती है। तो अल्लाह ताला ने कहा कि हाँ पुरजोश है मगर ये मत समझो कि फिर रुक जाता है, धीमा पड़ जाता, नहीं, अर्रहीम कंटिन्यू भी रहता है। अब फ़ईल का वजन उस सिफत के लिए आता है जो 24 घंटे रहती है हर वक्त, जैसे हसीन कहते हैं, हसीन फ़ईल के वजन पे हसीन। अब जो आदमी हसीन है सुबह में भी हसीन है, दिन के 9 बजे भी हसीन है, दोपहर में भी हसीन है, रात में भी हसीन है, तेज गुस्से की तरह थोड़ी देर के बाद हट जाता नहीं, वो हुस्न है, दिन में भी रहेगा, रात में भी रहेगा, 8 दिन पहले भी रहेगा, बाद में भी। तो जो सिफत हमेशा रहती है साथ देती है उसको कहते हैं फ़ईल के वजन पे। तो अल्लाह ने दोनों लफ्ज़ इस्तेमाल किए कि मेरा प्यार बहुत पुरजोश है लेकिन जैसा पुरजोश है वैसा कंटिन्यू भी है, तो दो लफ्ज़ इस्तेमाल किए। और एक तशरीह की गई कि रहमान जिसका प्यार सब के लिए है उसको रहमान कहते हैं, उमूमी प्यार। जैसे दुनिया में अल्लाह का प्यार मुस्लिम के लिए, काफिर के लिए, फरमाबरदार के लिए, नाफरमान के लिए, सब के लिए, ये भी मतलब अरबी के अल्फाज में जामे होते हैं, उसमें कई सिफात रहती हैं, तो उमूमियत का मफहूम रहमान में है। और रहीम क्या है, ख़ास प्यार। जैसे हमने किसी को उठा के 1 लाख रुपए दे दिए, ये क्या है, रहमान है। और अपने बेटे को ज़िंदगी भर प्यार कर रहे हो, रहीम है कंटिन्यू। जो ख़ास जो प्यार है किसी के लिए होता है वो फ़ईल के वज़न पर आता है। तो कहते हैं रहमान दुनिया रहीम अल आखरा, दुनिया में तो रहमान है सबके लिए उसका प्यार है, लेकिन क़ियामत में सिर्फ फरमाबरदारों के लिए पास हो, ख़ास प्यार है उसका। तो अर रहमान अर रहीम, टाइम तो नहीं होगा सर, तो आज का एक सबक है कि भाई अल्लाह की रुबूबियत पे सोचना, खाने से शुरू कीजिए। मतलब मैं कल अर्ज कर चुका हूँ, खाली इल्म के वास्ते मत सुनिए, पकड़े जाएंगे, मालूमात के लिए नहीं है ये किताब, दिल में उतार के लिए, अमल के लिए है। कितना आसान अमल है, आप हर चीज़ में अल्लाह ताला की परवरिश का हाथ देखने की आदत डालिए। खाना खा रहे हैं तो निवाले पे गौर कीजिए, कहाँ कहाँ से बन के आया तब हमको मिला। मैं कमा रहा हूँ मत सोचिए, तुम चावल कमाए, टमाटे कमाया, आप रुपया कमाए तो रुपये खाओ, फिर तुम्हारे 1 रुपया कमाने से नहीं है, अल्लाह इतना निज़ाम चलाने से आप जी रहे हैं। खाली ऑफिस में बैठ के जाके हो बटन दबा रहे हैं, उससे आप नहीं जी रहे, आप क्या कमाया, आप कुछ भी नहीं कमाया, आप करे कुछ भी नहीं है। इतना निज़ाम चल रहा है तो खाना चल रहा है आपका, तो निवाले पे गौर कीजिए कि यूँ ही सोचना कि मैं खा रहा हूँ मेरी कमाई है, बल्कि अल्लाह खिला रहे हैं, बोलना समझना, देखना मेरे अल्लाह खिला रहे हैं, कहाँ कहाँ से बनाए, कितनों को लगा के एक निवाला आया। कपड़ों पर सोचिए, एक चीज़ पर अल्लाह का जो परवरिश का निज़ाम है उस पर गौर करने की आदत होना चाहिए। और बार बार जब भी अब उसके बाद हम जब दुआओं में रब बना बोलेंगे तो दिल से निकलेगा, जब रोज़ गौर करते रहें अरे मेरे पालने वाले हुए, तो दिल में एक हरकत होगी जब हम हर वक्त सोचने की आदत डालेंगे। जब इतनी प्यार से प्यारने वाला प्यार अरे पालने वाले बोलेंगे तो वो दुआ कबूल भी होगी। तो अल्लाह की रुबूबियत पर गौर की आदत डालें। सुभानअल्लाह व बिहम्दिही, सुभानअल्लाह व बिहम्दिही, ونشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك.